नमस्कार, आप देख रहे हैं स्टार न्यूज प्लस। मैं हूं आपके साथ प्रेरणा सिंह। आइए अब नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। तब तक आप बने रहिए स्टार न्यूज प्लस पर मेरे साथ। धन्यवाद। महिला प्रकोष्ठ प्रदेश अध्यक्ष कीर्ति आचार्य ने गनोड़ा और चिड़ियावासा में कलश यात्रा में शामिल होने के लिए घर घर किया संपर्क। डूंगरपुर में 12 अप्रैल रविवार भगवान विष्णु के छठे अवतार राज राजेश्वर भगवान परशुराम जी के मंदिर का पहला पाटोत्सव पर नया महादेव मंदिर डूंगरपुर में भगवान परशुराम जी का मंदिर भी बना। पाटोत्सव की भव्य तैयारियां की जा रही है, उसमें पूरे वागड़ क्षेत्र में उत्सव का माहौल बना हुआ है। बांसवाड़ा जिले की महिला प्रकोष्ठ प्रदेश अध्यक्ष कीर्ति आचार्य ने गनोड़ा और चिड़ियावासा में कलश यात्रा में शामिल होने के लिए घर घर संपर्क कर कलश यात्रा में आने का निमंत्रण दिया। पाटोत्सव में 5100 मंगल कलशों की शोभा यात्रा गैप सागर की पाल से सवेरे 11 बजे प्रारंभ होकर दोपहर 2 बजे नवा महादेव मंदिर परिसर, जहां भगवान परशुराम का मंदिर बना है, कलश यात्रा के समापन के बाद महाप्रसादी का आयोजन किया गया है। देखें स्टार न्यूज प्लस के लिए राजस्थान के बांसवाड़ा से अरुण जोशी की ये रिपोर्ट। मैं आज बहुत अभिभूत हूँ कि इतनी बड़ी संख्या में आपकी एकता का परिचय बताया। इतनी बड़ी संख्या में महिला टाइम देती नहीं, लेकिन आप सही में बहुत जल्दी गांव में एकता का परिचय बताते हैं। और 12 अप्रैल को डूंगरपुर में कलश यात्रा है, भगवान परशुराम का पाटोत्सव है। उस पूरी प्रकल्प में आप डूंगरपुर पधारे। गैप सागर से गंगा यात्रा शुरू होगी और भगवान परशुराम मंदिर तक चलेगी। आप सभी मातृशक्ति से अनुरोध है कि अधिक से अधिक संख्या में इस कार्यक्रम को विप्रो फाउंडेशन के तत्वाधान में हो रहा है, तो इस कार्यक्रम में आपकी सादर उपस्थिति, सादर प्रार्थना है और सभी इस कार्य में एकता का परिचय देके ऐतिहासिक कार्यक्रम में अपना भाग लेंगे। जय परशुराम, जय जय परशुराम। धन्यवाद।